आज ही सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स को और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक प्रोडक्ट का रिव्यू जो कि है नेचर श्योर ब्रांड का जोंक तेल यानी कि लीच ऑयल, जो कि बहुत अच्छा होता है बालों के लिए। ओवरऑल बालों की जो भी प्रॉब्लम होती है उन प्रॉब्लम्स को दूर करता है, बालों को हेल्दी बनाता है, बालों को नॉरिश करता है। हेयर लॉस की प्रॉब्लम किसी को हो तो हेयर लॉस की प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है। तो क्लिनिकली टेस्टेड है, ये 100% नेचुरल है। 110 ml की पैकिंग में आता है और ये ऑयल जो है हेयर फॉल को रोकता है। अगर बालों में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ हो गई है या फिर कुछ दूसरी हेयर रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, आपके बालों में इचिंग या फिर बहुत ज़्यादा बाल डैमेज होते चले जा रहे हैं, तो उसके लिए नेचर श्योर का जोंक तेल जो है ना बहुत अच्छा है। 100% प्योर इंग्रेडिएंट से इसको तैयार किया गया है और कोई भी हेयर रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जैसे कोई डिजीज ही हो जाती है, स्कैल्प इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसको भी ये रोकता है, प्रिवेंट करता है। और इसके अंदर जो है ना क्यूरेटिव प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपके बालों को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। आपको अगर बॉल्ड पैचेस हो गए हैं, कोई गंजेपन के शिकार हो रहे हैं, कुछ पैचेस हो गए हैं, तो उसको भी ये ट्रीट करता है। अगर आप इसको रेगुलर बेस पर यूज़ करोगे तो आपका हेयर फॉल भी रुकेगा, आपके बालों की जो है ना रीग्रोथ भी होगी और साथ साथ आपका स्कैल्प और आपके हेयर जो है वो नॉरिश रहेंगे। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा ऑयल है ये, बहुत बहुत बढ़िया रिजल्ट है इसका। इसके अंदर जो बॉटल है ना ऑयल की वो मैं आपको दिखा देती हूँ खोल के। ये देखिए, इस तरह की बॉटल है, इसके अंदर 110 ml इसके अंदर ऑयल है। और आपको दिखा दूं कि ये ऑयल जो है ना इसके अंदर इतना था, ऊपर तक भरा हुआ था, लेकिन ये जो वाइट आपको पट्टी दिख रही है ना, यहाँ तक ऑयल रह गया है। क्यों रह गया इतना कम ऑयल? क्योंकि मेरी मदर इन लॉ इसको यूज़ कर रही हैं कम से कम 20-25 दिन से और उनको इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिला है। उन्होंने खुद मुझसे बोला है कि ये ऑयल जो मुझे बहुत पसंद आया है। क्यों पसंद आया है? एक तो जो भी आपके बालों की प्रॉब्लम्स हैं वो वहीं रुक जाएंगी, ठीक है ना। अगर किसी को डेंड्रफ है, किसी को बहुत ज़्यादा ईचिंग है, बहुत ज़्यादा आपको स्कैल्प में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है, तो ये प्रॉब्लम्स जो है ना ये तो तुरंत ही आपकी रुक जाएंगी। जैसे कि उनको जो है बोल रहे थे वो कि उनको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा था, जब भी वो हेयर वॉश करते थे तो उनके गुच्छे बन के बालों के हाथों में आ जाते थे। तो उन्होंने बोला कि उनका ये हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत अच्छा लगा है उनको कि उनकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है और साथ साथ बालों में उनके शाइन भी आई है। तो अभी केवल 20-25 दिन के अंदर उनकी इतनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो आप खुद सोच सकते हो कि अगर आप इसको 5 से 6 महीने लगाते हो लगातार, तो आपके जो बालों की लंबाई है वो कहाँ तक पहुँच जाएगी। ये ऑयल आपके बालों की लंबाई को 100% बढ़ाएगा। आप एक बार इसको ट्राई करके जरूर देखिएगा। गाइस, इसकी जो प्राइस है बहुत ही रीजनेबल है। मैं आपको MRP दिखाती हूँ। इस पर MRP इसका जो है ना 239 है, बहुत ही सस्ता है। और अगर आप लिंक चेक करोगे मे भी कुछ उस पर डिस्काउंट हो, यानी कि 239 तो इसका MRP है। आपको ये इससे डिस्काउंट पर मिल सकता है। आपको मैं बता दूं कि आपने इसको कैसे यूज़ करना है। आपने इस ऑयल को रात को सोने से पहले अप्लाई करना है अपने बालों में, बालों की जड़ों में लगाइए अच्छे से और अपना मसाज कीजिए। ठीक है, बालों को अच्छे से जो है ना आपने पहले कॉम करके अच्छे से बालों को सुलझा लेना है और फिर इस ऑयल को आपने जो है ना अपने बालों की जड़ों में लगाइए, बालों की लंबाई में लगाइए, अच्छे से लगाकर मसाज करके रात को सो जाइए। रात को लगाना है आपने, ओवरनाइट इस ऑयल को आपने अपने बालों में रखना है और मॉर्निंग में आपने किसी माइल्ड किसी हर्बल से शैम्पू के साथ आपने अपने हेयर्स को वॉश करना है। लेकिन जो पानी लेना है वो लूकवार्म वाटर होना चाहिए, यानी कि गुनगुना पानी लेना है आपने अपने हेयर्स को वॉश करने के लिए। बस यही एक तरीका है इसको यूज़ करने का। और वीक में आप इसको 2 से 3 बार अप्लाई कीजिए, आपको बहुत बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये ऑयल आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक चेक कीजिए। अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से और बहुत सारे शॉपिंग साइट्स हैं वहाँ पर अवेलेबल, वहाँ से इसको ऑर्डर करके मंगवाइए और इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए। मैं जानती हूँ अच्छे से कि बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं लोगों को, अधिकतर लोगों को बालों की प्रॉब्लम्स हैं, तो प्लीज़ इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठाइए। आप ही कहते हो ना कि कोई प्रोडक्ट बताओ प्रोडक्ट बताओ, तो अब मैं आपको प्रोडक्ट बता रही हूँ, तो आप इसका पूरा फ़ायदा उठाइए, इसको लाइए और अपना यूज़ कीजिए और एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सो गाइज, आई होप आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आई नो आपको बहुत ज्यादा पसंद आया है। फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए पसंद आया है तो, एंड कमेंट करके बताइएगा जरूर कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। वीडियो को आपने व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, सोशल मीडिया पर हर जगह पर ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर से आऊंगी। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।